मुझे कफ की तकलीफ थी और मैं 1 साल से अकोला में ट्रीटमेंट ले रहा था। डॉक्टर के ये जो रिपोर्ट थे उसमें कुछ भी आया नहीं, लेकिन 3 दिन हो गए मैं यहाँ आया और मैं प्राणायाम, योगासन, उसके बाद सवेरे की जो ट्रीटमेंट थी, वो दिन भर की ट्रीटमेंट थी, उससे 2 दिन में मेरे को बहुत अच्छा लगा। मैं वो सुबह मेरे को जो खांसी आती थी, बलगम आता था, वो भी नहीं आने लगा। आज भी अच्छा लगा और मैं तंदुरुस्त हो रहा हूँ और ऐसा मेरे को लग रहा है।